क्या होगा जब एक चालाक चिड़िया का सामना एक भूखी और चालाक बिल्ली से होता है? कौन जीतेगा, चतुराई या चालाकी? चलो पता करते हैं इस मजेदार कहानी में। बहुत समय पहले की बात है। एक सुंदर सा बाग था जहां एक छोटी सी चिड़िया अपने घोंसले में रहती थी। वो रोज सुबह उड़कर दाने चुगने जाती और शाम को वापस आ जाती। एक दिन बगीचे में एक भूखी बिल्ली आ गई। उसकी नजर उस चिड़िया पर पड़ी। उसने सोचा, वाह, आज तो स्वादिष्ट खाना मिल जाएगा। बिल्ली चुपचाप पेड़ के नीचे जाकर बोली, ओह प्यारी चिड़िया, तुम तो कितनी सुंदर हो। क्या मैं तुम्हारी एक तस्वीर